आज हम आए हैं रॉयल एनफील्ड के शोरूम पे। अब मैं रियल लाइफ एक्सपीरियंस कर रहा हूँ कि टैपेट नॉइस का प्रॉब्लम क्या है। तो अगर आप हंटर ख़रीदने के लिए सोच रहे तो तो गाइस अब आज हम आए हैं रॉयल एनफील्ड के शोरूम पे और हमारे बाइक में हमने एक टूर लगाया था बाइक पे अराउंड 850 किलोमीटर्स। तो काफ़ी ऑफ रोडिंग किया हमने इस बाइक को लेके और बाइक को हमने रेत में चलाया, जंगल में चलाया, पहाड़ में चलाया, बहुत ज़्यादा ऑफ रोड किया, एकदम ढलान में चलाया। और वापस आने के बाद थोड़ा सा यहाँ से कुछ रैटलिंग का नॉइस आ रहा है साइलेंसर से कहीं से, ठीक है, वो आप लोगों को एक बार सुना देता हूँ, आप लोग सुन लीजिए। यहाँ से कहीं से आवाज़ आ रहा है। और हाई स्पीड पे जब चला रहे तब इसका नॉइस हमको ज़्यादा ऑडिबल हो रहा है। तो बाकी देखते हैं क्या दिक्कत आया है। अभी एक स्टाफ आया था, उन्होंने चेक किया और बोला कि थोड़ा सा इंतज़ार कीजिए, हम देख के बताते हैं। तो भैया ने अभी बोला कि ये टैपेट नॉइस है और मोस्ट ऑफ द हंटर्स में टैपेट नॉइस का इशू आता रहता है। मेरे कमेंट सेक्शन में भी बहुत लोगों ने कमेंट किया था कि भैया टैपेट नॉइस का इशू कैसे फिक्स करें, लेकिन मेरे को तब पता नहीं था। अब मैं रियल लाइफ एक्सपीरियंस कर रहा हूँ कि टैपेट नॉइस का प्रॉब्लम क्या है। इंजन जितना हीट होगा उतना ही टैपेट का साउंड आएगा। तो भैया ने बोला कि 3 नंबर सर्विस हो जाए, इसके बाद हम एडजस्ट कर देंगे, उसके बाद से प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। तो अभी फ़िलहाल आप चलाते रहिए, बिकॉज़ इंजन और भी छोड़ेगा और भी खुलेगा और भी लूज़ होगा। तो मैंने पूछा कि कोई दिक्कत वाली बात है कि नहीं, तो भैया ने बोला कि कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप चलाते रहिए, 3 नंबर सर्विस जब हो जाएगा उसके बाद हम लोग ठीक कर देंगे। तो फ़िलहाल हम ऐसे ही चलाएँगे और क्या, देखते हैं अब क्या अपडेट आएगा, आप लोगों को ज़रूर बताएँगे। तो पहले मेरे को ये लगा था कि ये साउंड जो है ये साइलेंसर से आ रहा है, बिकॉज साइलेंसर का जो स्क्रू है, नट है, वो ढीला हो गया है। मेरे को यही लगा था, बिकॉज बहुत ज़्यादा ऑफ रोडिंग किया तो मेरे को लगा कि वो जो नट है वो ढीला हो गया है साइलेंसर वाला। क्योंकि मैंने देखा था एक बंदे को जो जिसका बुलेट का नट ढीला हो गया था, तो काइंड ऑफ ऐसी टाइप का साउंड आ रहा था। उन्होंने कंप्लेन किया था, लेकिन मैंने नहीं सुना था। मैंने बस देखा था उसको कंप्लेन करते हुए। लेकिन अब मेरे को जो दिक्कत आया, इसलिए मैं रॉयल एनफील्ड के शोरूम पे गया, उन लोगों को बोला। तो भैया लोगों ने बोला कि नहीं, ये साइलेंसर का कोई नट बट ढीला नहीं हुआ, सब टाइट है, ये टैपेट नॉइस है, टैपेट से आ रहा है, इंजन के अंदर से ही आ रहा है। तो मैंने वापस आके घर पे आके मैंने खुद चेक किया, तो मेरे को फील हुआ कि हाँ, ये साइलेंसर का साउंड नहीं है, ये इंजन से ही आ रहा है साउंड। उसका जो पिस्टन हेड है वहाँ पे दो टैपेट नाम का दो चीज़ है। मेरे को एग्जैक्टली नहीं पता कि वो क्या है, लेकिन मैंने देखा गूगल पे सर्च करके, आप भी देख सकते हैं कि ऐसे दो नट आते हैं पिस्टन हेड के साइड में। तो वो जो नट है वो ढीला हो जाता है, बिकॉज रॉयल एनफील्ड के पिस्टन बहुत भारी होता है, बहुत मतलब तगड़ा वाला पिस्टन होता है। तो नए नए बाइक में वो थोड़ा सा लूज़ हो जाता है। तो बाद में मैंने शोरूम वाले भैया के साथ मैंने बात किया, तो भैया ने बोला कि कोई प्रॉब्लम नहीं है, सारे हंटर में ही आते हैं ये प्रॉब्लम, ये कॉमन प्रॉब्लम है। तो आप लोगों को भी मैं ये बताना चाहूँगा कि जो कोई भी बाइक आप खरीदेंगे ना, तो बाइक का जैसे कि पॉजिटिव साइड है, उसके साथ एक कुछ चीज़ है, इशू है, जो कि स्पेसिफिक बाइक में स्पेसिफिक इश्यूज आते रहते हैं। जैसे मेरा पुराना वाला FZ जब था, यामाहा का FZ, तो सारी यामाहा के जो बाइक्स है, MT-15, R15, FZ, वो कुछ दिनों बाद उसके टैंक पैनल टूटने लगता है ऑटोमेटिकली। आप कोई दबाएंगे नहीं, कुछ भी नहीं करेंगे, ऑटोमेटिकली टैंक पैनल टूटने लगता है। तो ये एक प्रॉब्लम मेरे पिछले वाले बाइक में आता था। तो नेक्स्ट मैंने KTM पे स्विच किया, तो KTM का प्रॉब्लम ये था कि KTM पे क्लच प्लेट जलने का बहुत इशू रहता था और सर्विसिंग कॉस्ट भी बहुत ज़्यादा पड़ता था। फिर आ गया हंटर, और हंटर का
ये इशू मैंने गूगल पे सर्च किया तो बहुत सारे लोगों को ये सेम इशू हंटर में देखने को मिल रहा है आज के डेट में। तो अगर आप हंटर ख़रीदने के लिए सोच रहे हैं तो ख़रीदने से पहले ये इशू आपको ज़रूर आपको एक बार सोचना चाहिए कि यही है वो इशू। तो ज़्यादा कोई दिक्कत वाली बात मेरे हिसाब से नहीं है, बिकॉज़ भैया ने भी बोला कि कोई बात नहीं, आप ऐसे चला सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, बिकॉज़ ये खुलेगा नहीं। तो मैंने पूछा भैया से कि भैया कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगा, बिकॉज़ ऐसे लूज़ होगा या ऐसे साउंड आ रहा है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है ना। तो बोला कि नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो अगर वो चाहते तो अभी करवा सकते थे, लेकिन भैया ने बोला कि अभी भी बाइक नया है तो और भी इंजन खुलेगा तो बाद में फिर से टाइट करवाने का वक्त आ सकता है। तो इसीलिए और भी थोड़ी देर चलाइए, सेकेंड सर्विस जब आप करवाएंगे फिर आप इसको टाइट करवा लीजिएगा। तो मैंने भी बोला कि चलो ठीक है, कोई बात नहीं, मेरे को भी ज़्यादा दिक्कत नहीं आ रही, बस कान में थोड़ा सा मतलब ऐसा लग रहा है कि हाँ यार साउंड आ रहा है कभी कभी। तो ये कभी कभी आ रहा है, हर वक्त नहीं आ रहा है। जैसे कि हमने आपको अभी वीडियो में दिखाया, अब जब दिखाया तो उतना नॉइस नहीं आ रहा। तो कब हो रहा है, जब बाइक आप लॉन्ग टाइम चलाएंगे, इंजन बहुत ज़्यादा हीट हो जाता है, तब जब हीट होता है जितना ज़्यादा हीट होगा उतना ज़्यादा नॉइस आएगा। तो यही भैया ने भी बोला कि इंजन हीट होगा तब ये साउंड आ सकता है। तो यही है रॉयल एनफील्ड का टेपेट नॉइस वाला प्रॉब्लम। रॉयल एनफील्ड का नहीं बोलूँगा, बस हंटर 350 का, बिकॉज 350 सेगमेंट के रॉयल एनफील्ड के जे सीरीज़ इंजन में जितने भी बाइक्स आते हैं सारे इंजन्स में हंटर का ट्यूनिंग सबसे ज़्यादा स्पोर्टी है। मतलब इसका आप फास्ट ड्राइविंग कर सकते हो, टॉप स्पीड भी इसका ज़्यादा है, एक्सेलरेशन भी इसका ज़्यादा है। तो इंजन का ट्यूनिंग ही इसका ऐसे एक थोड़ा सा स्पोर्टी टाइप का है। इसीलिए मेरे को लगा है कि शायद इसीलिए वाइब्रेशंस वगैरह इंजन में ज़्यादा होता होगा, आई डोंट नो। आप जब बाइक में बैठेंगे तो आपको कुछ भी वाइब्रेशन फील नहीं होगा। थोड़ा सा मिरर में कभी कभी कुछ स्पेसिफिक आरपीएम पे फील हो सकता है, अदर देन दैट कोई मेजर इशू नहीं है। तो मेरे को कब ये प्रॉब्लम आया टेपेट नॉइस, मैं आपको बताता हूँ। तो हम घाटशिला तक मतलब झारखंड तक हमने एक ट्रिप लगाया, तो उसमें अराउंड 300 किलोमीटर्स के करीब हम जब राइड कर चुके थे, तब बीच रास्ते में अचानक से आवाज़ आना शुरू हो गया। तो मैं तो बहुत डर गया था, मेरे को लगा कि शायद कुछ नट वट खुल गया है या कुछ हो गया है। मैं जब नॉइस आया तो तुरंत में बाइक को साइड में लाइन में मतलब लेन के साइड में हमने खड़े कर दिए। खड़े करके मैं चेक कर रहा था कि कुछ नट वट रास्ते में गिर तो नहीं गया, कि ऐसे आवाज़ क्यों आ रहा है। तो खड़े हो जाने के बाद कुछ थोड़ा सा चेक वेक करने के बाद मेरे को कोई भी नहीं दिखा, मतलब विजिबल नहीं हुआ कि कोई नट ढीला हो गया या कुछ हो गया है या गिर गया है, या सब कुछ ठीक ठाक था। तो मैं फिर से चलाने लगा कि चलो ठीक है, पहुंच ही गया है ऑलमोस्ट। तो पहुंच के फिर देखते हैं कि कहाँ से क्या नॉइस आता है। तो पहुंचने के बाद मैंने फिर से दोबारा चेक किया, तो दोबारा चेक करने के बाद भी मेरे को कुछ भी ऐसा सच कोई विजिबल डिफरेंस मेरे को नहीं लगा कि कोई नट खुल गया है या कुछ हो गया है। तो मैंने अपने दोस्त को भी दिखाया और बोला कि ऐसा आवाज़ आ रहा है। तो उन्होंने भी वो कुछ ढूंढ नहीं पाया, तो उन्होंने भी मेरे को बोला, दोस्त लोगों ने भी बोला कि शायद तेरा साइलेंसर का नट शायद ढीला हो गया है, इसीलिए वहाँ से नॉइस आ रहा है। तो मैंने भी दिमाग में यही बिठा लिया था तो कि चलो कोई बात नहीं, तो साइलेंसर की तो आवाज़ है, घर जाके ठीक करवा लूँगा। अब घर आके रॉयल एनफील्ड के शोरूम जाके मेरे को पता चला कि ये नॉइस ऐसा टेपेट नॉइस का इशू है, और ये सारे मोस्ट ऑफ द हंटर्स में ऐसे आते हैं जो लॉन्ग टाइम इंजन को रन करवाते हैं या चलाते हैं, तो इंजन हीट हो जाता है जब बहुत, उसके बाद ये नॉइस देखने को मिलता है। तो वैसे ये ऐसा कोई भी इशू नहीं है। तो देखते हैं, जब हम इसको ठीक करवाएंगे आप लोगों को ज़रूर बताएंगे। और एज़ आई हैव प्रॉमिस्ड बिफोर, जैसा आप लोगों को प्रॉमिस किया था कि बाइक में कोई भी दिक्कत आए, कोई भी कुछ भी हो जाए, मैं आप लोगों को ज़रूर इन्फॉर्म करूँगा, अप टू डेट रखूँगा आप लोगों को। तो इसीलिए ये वीडियो मैंने बनाया। तो जब मैं फिक्स करवाऊँगा तब भी आप लोगों को ज़रूर मैं इन्फॉर्म करूँगा। तो इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन राइड सेफ, वेयर हेलमेट एंड कीप रॉकिंग।